आज हम लोग कैंपस का प्लांट और ट्री आइडेंटिफिकेशन करने आए हैं, तो चलिए हम लोग का कैंपस में क्या क्या ट्री मिलता है वो आपको हम दिखाएंगे आज। Those should be ornamented, the road should be looking beautiful. Yes, when one travels or walks, it should give pleasure to you. They should be well-rooted trees. Shallow-rooted trees may fall down and cause disturbance to the traffic or cause accident. ये ट्री का नाम है स्पेदुआ कॉम्पेनोलाता। ये आप अच्छे से देख लीजिए सामने से, ये है इसका लीफ्स। ये है अपना पल्स अशोका। यू कैन ईट द, ये है नीम। ये है पीपल प्लांट, इसको बोलता है ग्रैंडिस। ये है अपना टेक्टोना ग्रैंडिस, कॉमनली बोलते हैं इसको। That's why it is known as grandis. And why it is named as tectona? Tectona. It contains oil known as a tectonin oil. It smells like a leather. Okay, sir. You smell any cut wood of this species? It will smell like leather. Leathery smell. What we call it is leathery smell. अरे हम लोग हाँ यह टेक्टोना ग्रैंडिस फ्लावरिंग, इसका यह अभी फ्लावरिंग स्टेज में है। आप देख सकते हैं, शायद दिखाई दे तो That's why they take up very large quantity of water from the soil. This tree's name is called Eucalyptus. They are blamed that they reduce the water table in the ground. But when there is more growth, it is but natural that they will absorb more water, more nutrients, everything. It is but natural. If there are too many trees, the water will be going down. The water level, subsoil water will be going down and down. So we have to plant such trees where there is good rainfall or water table is very nice. Otherwise it may create problem for the adjoining areas. और ये जो दिख रहा है ये है महुआ, इसको बोलते हैं मधुका इंडिका। That is another quality. And no tribal person will fail this tree because it gives them food. Those flowers are stored, they are collected, dried and stored for a long time, and they will use it while preparing the bread. They will mix up with the bread and eat it. ये है आपका सू बबल, ये जो दिख रहा है ये है सू बबल। ये है अपना टीक ट्री जो कि अभी फ्लावरिंग स्टेज में है। ये है अपना अल्वेजिया लेबेक। सीरियस, यस, इट इज अल्वेजिया लेबेक। देर इज अनदर अल्वेजिया दैट इज नोन एज अल्वेजिया प्रोसेरा। इट इज व्हाइटिस, इट्स लुक इज व्हाइटिस, वेयर एज दिस वन इज ब्लैक। And you just observe the branching pattern. ये branching को बोलता है dichotomous. All the branches are like, and we decide the canopy by the how much shade or sunrise is sunrise are falling on the ground. You just take some area, maybe say 100 square meters or 10 kilometer, 10 square meters, and you find out what is the percentage of sunrise falling down. If it is 90% shadow, that means ground density is 90%. This is possible when the trees are in leaves. But in dry season, what will happen? The leaves will fall down. That time it will be difficult to
know the density or calculate the density. That time, then there is another method. We have the calculation of this basal area. What is basal area? It is the cross-section area of the all stumps taken at the breast height. What is the, how much is the breast height? 4.6 feet. 4 feet and 6 inches. Okay, yeah. This is Cassia pistula. This beautiful yellow flower. This is a rose shaped flower. After fully ornamented rose type plantation. Okay. Thank you. Rose type plantation. Thank you, sir. Yes. Oh, yeah, na igar mal bel. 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 The common name is bel. It is medicinal plant. Highly medicinal plant. All our religious plants are have high. Bel patta. Oh, Mahadev. आप शिवलिंगम पे हैंडसम वाला लड़का लोग पीछे में रहते हैं मिनिमम ये क्या ये बकुल मिमोस ऑफ एलएनजी बॉक्स क्या कर रहे हो मार बॉक्स सर ये जामुन घास है ये आपका जामुन इसका प्रयोग हम लोग कर सकते हैं ये है अपना आजार ये है स्टेट फ्लावर ऑफ महाराष्ट्र ये है इसका फूल इसका फ्लावर आप देखा दे रहे हैं तो देखिए बहुत सुंदर है इसका फ्लावर स्टेट फ्लावर ऑफ महाराष्ट्र आजार कॉमनली इसको हम आजार बोलते हैं Why it is named as Ferruginea? What is ferrous? Iron. And when it is rusted, it has got this color. See, always there is some logic behind giving the name. Indica, Africana, Americana, then this is Ferruginea. Remember this thing. Okay? It is also mostly planted for beautification. ये है आपका पेल्टोफोरम पेरुजियाना पेल्टोफोरम पेरुजियाना ये पेल्टोफोरम पेरुजियाना का फ्लावर्स है गिर के बैठा हुआ forest of full density looks like this ye hai tree ka canopy sab ek din is data hua hai isko bubble nahi hai it is species of albicans ye nahi hai gas ka naam kya hai antocarpus heterophyllus jackfruit aur ye aap dekh sakte hain jackfruit they are decomposing the humus matter and improving the soil quality this goes on throughout the year so it will improve the porosity of the soil water holding capacity aeration this is regeneration good quality of the forest regeneration matlab jo kuch kuch ut jata hai na usko regeneration bolte hain theek hai to ye sab dekhiye acche hote hain hard bejiya baina tha इतना मजबूत होता है कि इसको पहले ज़माने में आपका जो चक्का का बॉल बेयरिंग अभी तो मेटल वाला आ गया ना पहले में ये चक्का का बॉल बेयरिंग के लिए काम आता था और आप देख सकते हैं कि ये देखो ये घास सीधा क्यों उठा है सीधा उठने का कारण ये है कि घास
आपस में डेंस होने की वजह से लाइट का कंपटीशन के लिए वो चीज़ सीधा होता है, इसलिए अगर आप लोगों को स्ट्रेट घास पालना है ना तो आप घास को थोड़ा टाइट टाइट डालो और जब ये बड़ा हो जाएगा ना आप एक एक को माइनस कर देंगे। ठीक ये हम लोग का मसल बॉय ये है अपना बॉम्बे शिवा जिसका कॉमन नेम है इसका जिसका कॉमन नेम है सिमल। अब थोड़ा डोमिनेंस सरप्राइज थ्री का बारे कुछ बताइए। तो ये जो देख रहे हो जो सबसे टॉप कैनोपी में है वो हमारा डोमिनेंट स्पीसीज है और जो ये है यहाँ पे ये जो स्मॉल सा है लीन ग्रोथ के साथ ये हमारा सप्रेस्ड है और अब यहाँ पे वो पीछे में देखेंगे तो को डोमिनेंट स्पीसीज दिखाई देंगे जो टॉप लेयर के जस्ट बिलो है। ये है फॉरेस्ट का क्लासिफिकेशन ट्री का हाइट के बेस पे और क्रॉन क्रॉन लेन के हिसाब से। ये है अपना नोनी ये हाईली मेडिसिनल है इसका बहुत ज़्यादा डिमांड होता है। इसका टेल जैसे इसके ओनली फॉरेस्ट ऑफिसर शुड हैव दिस नॉलेज। ये प्लांट का नाम है अल्स्टोनिया स्कॉलर। नो ट्री नो नो बर्ड विल स्टे हियर और कंस्ट्रक्ट इट्स नेस्ट। इट गिव्स सम स्मेल इट डजंट फ्रूट इट डजंट बेयर फ्रूट। ऑलमोस्ट सेम है ना लेकिन बोलो इट्स ऑयल द ऑयल एक्सट्रैक्टेड फ्रॉम द पॉड। यस व्हेन यू कलेक्ट द हर्बेरियम ट्राई टू कलेक्ट इट इज पॉसिबल ट्राई टू कलेक्ट स्मॉल सीड्स ऑल्सो एंड सी इट इज इन्फेक्टेड बाय सम डिसीज। ये है अपना एकेडमिक कैंपस ये बहुत ये कम से कम 40 हेक्टर में फैला हुआ है। लेकिन पता नहीं जाइलिया जाइलोकार्पा था अपना एकेडमी के अंदर। ये घास का नाम है और एक बार बोलो ये घास का नाम है केजुरीना इक्विटी फॉर इंडिया। ऊपर भी घास का स्तर बहुत ही सुंदर है अलोंग द रोड साइड एंड दिस इज वन ऑफ द गुड स्पेसिस टू बी प्लांटेड इन द मियावाकी। नहीं ये है अपना जामुन घास इसका साइंटिफिक नेम है सजगियम कुमिनी। बिल्ट ऑफ इंसेक्ट दिस प्लांट इज लव्ड बाय सम इंसेक्ट्स who continuously drop their droppings. They are very cool and you feel like a rain. Rain. So it is called as a rain tree.
ये है अपना रेन ट्री और इसका बोटनिकल नेम है सामानिया सामान। ये है अपना गमारी घास। एक क्लास तीन पर पीस इन कलर है। यू कैन गिव वेरी नाइस गमारी। यस सर। समटाइम्स व्हेन द वुड मे बी वेरी स्ट्रांग बट इफ यू कैनॉट वर्क इट विद मशीनरी और पॉलिशिंग दैट इज नॉट वेरी गुड यूज़फुल बट दिस वन इज वेरी बेस्ट फॉर फर्नीचर। हेलो दिस इज चाउ सरोनी मुंगलांग रिपोर्टिंग लाइव फ्रॉम चन्नापुर फॉरेस्ट एकेडमी। वी आर हियर फॉर ट्री आइडेंटिफिकेशन एंड दिस इज मी। थैंक यू। ये है अपना बीरी पत्ता। ये है तेंदुलिप। तेंदुलिप मिला ना ज़ैलम। इससे हम लोग बीरी बनाते हैं। ये है क्लाइंबर। इसको अगर हम प्लांट को सही से उठने देना है तो ये क्लाइंबर लुक काट के हटा देना चाहिए। लियानेस LIANES। और इसको और हम लोग क्या करना चाहिए? इसको हम लोग नीचे से काटना चाहिए फिर सेकंड कट या एक मीटर ऊपर। अच्छा, प्लांट का सही ग्रोथ के लिए इसको काट के हम लोग को हटाना चाहिए। ये ट्री है अपना अमलतास। इसका साइंटिफिक नेम है केसवा पिस्तुला। केसिया पिस्तुला। ये सिंबल का देख लेना। इसको अपना रूट ट्रेनर बोलते हैं। पोंगामिया पिन्ना का। इसका क्या क्या काम होता है ना? शेड बियरिंग, रोड साइड प्लांटेशन। ये हम लोग का रेंजर्स लोग का हॉस्टल और वहाँ पे हम लोग का रेंजर्स लोग जा रहे हैं, आप देख सकते हैं। और ये हम लोग का दामिन साहब, वो जो दिख रहे हैं वो हम लोग का कैंटीन एंड मेस है, वहाँ पे हम लोग खाना खाते हैं। हम लोग का एडमिनिस्ट्रेटिव ब्लॉक बहुत ज़्यादा बड़ा है तो वो यहाँ से नहीं दिख रहे, लेकिन वो आगे से जाके वहाँ से मेन एंट्रेंस होता है एडमिनिस्ट्रेटिव ब्लॉक का। ये हम लोग फॉरेस्टर बेच का, ये हल्क भैया है। ब्रो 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 लाइक एंड सब्सक्राइब लुकडंग मुलम यूट्यूब ब्रो ब्रो ब्रो। तो अभी हम लोग अपना हॉस्टल पहुँच चुका है। हम लोग का हॉस्टल का नाम है कृष्णा कमल, वो जो दिख रहा है। ये आ गया हम लोग का हॉस्टल। अभी हम दिखाते हैं आपको मेरा हॉस्टल का नाम और वो है ये। और जो जो मेरा वीडियो देख रहे हैं सबको थैंक यू और मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।